Hello students, a very very good evening to all of you. Welcome to my channel. This is a very important class on female novelists of romantic age, and today we will talk about Maria Edgeworth and Mary Wollstonecraft. Though Wollstonecraft is not properly a novelist, she is an essayist, but yes, we can include her also in that particular group. But before starting, I want to give you a brief introduction about myself. My name is Vrishti Mukherjee. I have qualified NTA UGC NET exam in English literature 3 times and have also qualified West Bengal SET examination. I have 1 year of teaching experience. Moreover, I have also topped in NPTEL online course from IIT Madras 3 times. So that is all about myself. Hello Archana, Priyanka, Poonam, Papri, Pooja. गुड इवनिंग, वेलकम. सो जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हो, एक बार प्लीज लाइक एंड शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट ज्वाइन कर सके. गुड इवनिंग सुप्रियो, वेलकम. एंड दिस इज द लिंक ऑफ माई टेलीग्राम चैनल. तो जिन्होंने भी ज्वाइन नहीं किया है वो जरूर ज्वाइन कर लो टू गेट नोटिफिकेशन ऑफ ऑल इम्पॉर्टेंट क्लासेस. आई हैव ऑल्सो पोस्टेड द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. सो डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल सो दैट मेनी मोर न्यू लर्नर्स कैन ज्वाइन. Good evening Rishabh, welcome. And these are the timings of the classes. Monday to Friday आपके लिए classes मिल रही है, Saturday Sunday off. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notifications. Sorry. Good evening Sushmita, welcome. So let's begin. Today we will talk about Maria Edgeworth and Mary Wollstonecraft. सबसे पहले हम Maria Edgeworth से start करते हैं. So she is a very important regional novelist, first regional novelist उनको माना जाता है. तो ज्यादा important works नहीं है, 2-3 works है, हम उसको cover कर लेंगे. Good evening कविता, welcome. Okay, तो चलो start करते हैं Maria Edgeworth से, जिसका timeline है 1768 to 1849. This is her timeline, 1768 to 1849. Maria Edgeworth. Okay. So first of all, we will look at her biographical details. Then we will move on to her important novels. So Maria Edgeworth was born on 1st January 1768 in Oxfordshire. She was actually an Irish novelist and short story writer. Irish mythology, Irish themes के लिए बहुत popular writer के नाम हम जानते हैं, W.B. Yeats, right? W.B. Yeats, J.M. Synge. These are all part of Celtic revival or Irish literary renaissance. तो वो तो modern age में आते हैं बहुत बाद, but उससे भी पहले Irish themes, Irish mythology and Irish legends के ऊपर base करके novels लिखा था Maria Edgeworth ने as a female writer. ठीक है, so she was an Irish novelist and short story writer. She was greatly inspired by William Godwin and Anne Radcliffe. William Godwin and Anne Radcliffe greatly inspired her. Walter Scott also praised her work, जिसको हम historical first important historical novelist कहते हैं. Walter Scott ने भी उनके work को praise किया. She disliked Byron very much as a romantic poet, and she became her father's assistant in managing Edgeworth's town estate. Edgeworth's town उनके नाम से ही एक estate था, तो she for the first time started to manage that estate as an assistant. Good evening Nazreen. Yes, Lady Gregory Sino Casey, तो इसके बारे में भी हम कभी बात करेंगे in the class on modern age. बहुत important एक part बनता है Irish literary renaissance और Celtic revival. Yes. Okay. So this is about her biographical details. इसमें ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं है, बस याद रखना कि she was an Irish novelist. एंड ये जो इंस्पायर किया था उनको, बस दिस इज द इम्पॉर्टेंट थिंग. सो नाउ वी विल कम ऑन टू व्हाट इज रीजियोनल नॉवेल. मैंने आपको अभी बताया मेरी एजुआट को हम जानते हैं एज द फर्स्ट रीजियोनल नॉवेलिस्ट. ठीक है, हार्डी तो बहुत बाद में आते हैं, लेकिन उससे पहले रोमांटिक एज में रीजियोनल नॉवेल लिखना स्टार्ट किया था मरिया एजुआट ने. नाउ लेट्स लुक एट व्हाट इज रीजियोनल नॉवेल, व्हाट आर द इम्पॉर्टेंट फीचर्स. सो टाइटल से ही आपको पता चल रहा है रीजियोनल नॉवेल, इट सेटिंग इज ऑब्वियसली इन अ पर्टिकुलर रीजियन.
तो बहुत ही शॉर्ट जगह पर सेटिंग है, मतलब कोई बड़ा सा टाउन नहीं है, एक पर्टिकुलर रीजियन और लोकेलिटी जिसको लोकेल कहा जाता है, सो वहां पर सेटिंग है, राइट। एंड इट बिकेम ए पॉपुलर जॉनरा ड्यूरिंग 18th सेंचुरी एंड अर्ली 19th सेंचुरी में ये बहुत पॉपुलर एक जॉनरा था, एज अ वेरी पॉपुलर जॉनरा ऑफ नॉवल। सो पर्टिकुलर एक रीजियन में सेटिंग है, दैट इज वाई इट इज नोन एज रीजियोनल नॉवल। एंड और क्या चीज है, फोकस इज ऑन द यूनिकनेस ऑफ दैट लोकेलिटी, इट्स पीपल एंड एटमोस्फियर। सो रीजियोनल नॉवल में हमको क्या देखना है। गुड इवनिंग सोनम, वेलकम। शुभेंदु, वी हैव जस्ट टॉक्ड अबाउट मरिया एजवर्थ्स बायोग्राफिकल डिटेल्स, ठीक है। आज हमारा टॉपिक है एजवर्थ एंड वोलस्टोनक्राफ्ट, तो हमने एजवर्थ से स्टार्ट किया। This slide we have completed her biographical details. Now we are discussing what is Regiolan novel. So this is the second topic of today's class. Okay, okay, Shubhendu, no problem. Agar buffering ho raha hai, so you can watch. Okay, so main focus is on the uniqueness of that locality. अब एक region में तो setting बहुत सारे हैं, कई सारे novels का है. बट रीजनल नॉवल की खासियत यह है कि उसमें एक यूनिकनेस ऑफ दैट लोकेलिटी, द प्लॉट लाइन और द नॉवल मस्ट ट्राई टू डिस्क्राइब, जिस तरीके से आप बता रहे हो उसमें एक पार्ट ऐसा होना चाहिए कि आप उस लोकेलिटी के कुछ यूनिक चीजें बताओ जो अदर लोकेलिटीज में नहीं है। सो सम काइंड ऑफ यूनिक फीचर्स रिलेटेड टू इट्स पीपल एंड एटमोस्फियर, तो ये होना बहुत जरूरी है। मेनली रूरल एरिया एंड ऑर्डिनरी पीपल, ज्यादातर ये जो लोकेलिटी की हम बात करें, रीजियन की बात करिए, एक रूरल एरिया होता है एंड वेरी ऑर्डिनरी सिंपल डाउन टू अर्थ पीपल यहाँ का कैरेक्टर होता है, ठीक है। जैसे बहुत अच्छा एग्जाम्पल है थॉमस हार्डीज वेसेक्स नॉवल, जॉर्ज एलियट्स मिडिल मार्च एटसेट्रा। सो वेसेक्स नॉवल्स मतलब जितने भी नॉवल्स वेसेक्स में सेट है, आप याद करके देखो कि सेटिंग का एक बहुत बड़ा रोल है। फॉर एग्जाम्पल रिटर्न ऑफ द नेटिव, द सेटिंग इज एग्डॉन हिट, तो एक पर्टिकुलर चैप्टर हार्डी ने डेडिकेट किया टू डिस्क्राइब द यूनिकनेस ऑफ एग्डॉन हिट। व्हाई इज इट सो ग्लोमी, व्हाई इज इट सो डार्क प्लेस, जहां पर इस टाइप के डार्क कैरेक्टर्स, पैशनेट कैरेक्टर्स रहते हैं लाइक यूस्टाशिया एंड वाइल्ड, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर एंड देखो कैरेक्टर्स में बहुत सिंपल कैरेक्टर है, डिगोरी विन, फार फ्रॉम द मैडिंग क्राउड में देखो गैब्रियल ओक, वेरी डाउन टू अर्थ काइंड ऑफ सिंपल विलेजर, ठीक है। सो थॉमस इन रिटर्न ऑफ द नेटिव, दीज आर ऑल द फीचर्स ऑफ रीजनल नॉवल। बट हार्डी विक्टोरियन एज में लिख रहा है एंड मरिया एजवर्थ रोमांटिक एज में पहली बार इसको स्टार्ट किया था। शी वॉज अ फीमेल नॉवलिस्ट होकर उन्होंने ये जॉनरा स्टार्ट किया था, दैट इज वाई शी वॉज द फर्स्ट रीजनल नॉवलिस्ट। एंड रीजनल नॉवल के हम बहुत ही एग्जाम्पल्स देखते हैं, ठीक है। तो मेन फीचर इसका यही है, ज्यादा मतलब कुछ डिफिकल्ट चीज नहीं है। रीजनल नॉवल मतलब एक रीजन के ऊपर सेटिंग होना चाहिए, एक पर्टिकुलर प्लेस, एंड दैट प्लेस मस्ट बी वेरी लिमिटेड, एक पर्टिकुलर लोकेलिटी, एंड आपको फोकस करना है द यूनिकनेस ऑफ दैट लोकेलिटी, द सिंपल लाइफ स्टाइल ऑफ द विलेजर्स। यस, यू कैन ऑल्सो से दैट मालगुडी डेज, आर के नारायण, दैट कैन ऑल्सो बी अ काइंड ऑफ रीजनल वर्ड, बिकॉज मालगुडी एक शॉर्ट एरिया जहां पर उन्होंने अपना नॉवल्स को सेट किया एंड मालगुडी के यूनिकनेस के बारे में भी उन्होंने कहा है। So these are all examples of regional novels. Okay, good evening Rakesh, good evening Madhu, welcome. Jyoti, good evening. Yes, Hardy ke right, you are right Shubhendu, Hardy ke kuch novels modern age mein fall karte hain, kuch novel Victorian mein fall karte hain, but zyadatar Hardy is a Victorian novelist, but yes, publication year ke according agar aap dekho to kuch modern age mein jaate hain. So late Victorian, early modern, iske beech mein Hardy fall karte hain, but zyadatar Hardy ko as a Victorian novelist hi count kiya jaate hain. Haan, Albert ke book mein hai modern age, you are right. Thank you so much Shubhendu. Good evening Cherry. विक्टोरियन और मॉडर्न, विक्टोरियन ज्यादातर विक्टोरियन, मॉडर्न एज में बहुत कम काउंट किया जाता है, बट हाँ उसके जो नॉवेल की पब्लिकेशन ईयर अगर आप देखो तो कुछ ऐसे नॉवेल्स हैं जो अर्ली मॉडर्न एज में पब्लिश हुआ था, इसीलिए कभी कभी मॉडर्न एज में इंक्लूड किया जाता है। बट हार्डी इज एक्चुअली फॉलिंग लेट विक्टोरियन एंड अर्ली मॉडर्न के बीच में वो आते हैं, ठीक है। एंड ज्यादातर उसका लीनिएज जो है वो विक्टोरियन एज से ही है, मॉडर्न नॉवेलिस्ट में हार्डी को काउंट नहीं किया जाता है, मेनली विक्टोरियन एज में ही काउंट किया जाता है। Yes. Okay. वर्षा गुड इवनिंग वेलकम, रविया गुड इवनिंग वेलकम। ओके, तो ये हो गया अबाउट रीजनल नॉवल।
ओके रिजियोनल नॉवल हो गया. नाउ वी विल मूव ऑन टू रिजियोनल नॉवेल्स रिटन बाय मरिया एजवर्ड. तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट नॉवल दैट इज कैसल रैकडेंट पब्लिश्ड इन 1800. ये शायद एक बार पीवाईक्यू में आया था कि व्हाट इज द फर्स्ट रीजियोनल नॉवल. तो ये फर्स्ट रीजियोनल नॉवल है, ठीक है, जरूर याद रखना. कैसल रैकडेंट बाय मरिया एजवर्ड पब्लिश्ड इन 1800, फर्स्ट रीजियोनल नॉवल. एंड सबटाइटल बहुत ही लंबा सबटाइटल है, आई थिंक ये नहीं आएगा बट सिर्फ एक बार पढ़ लो. सबटाइटल है एन हिबर्नियन टेल टेकन फ्रॉम फैक्ट्स एंड फ्रॉम द मैनर्स ऑफ द आयरिश स्क्वायर्स बिफोर द ईयर 1782. ये सबटाइटल में ही उन्होंने टॉपिक बता दिया. सो देखो अगेन आयरिश फैमिली की बात हो रही है, आयरिश स्क्वायर्स, ठीक है. एंड हिबर्नियन टेल टेकन फ्रॉम फैक्ट्स एंड फ्रॉम द मैनर्स, फैक्ट्स एंड मैनर्स ऑफ आयरिश स्क्वायर फैमिली बिफोर 1782. एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम की वो बात कर रहे हैं, राइट, ओके. एंड इट इज बेसिकली अ फैमिली सागा. फैमिली सागा हमने कई सारे देखी है, लाइक एलन सिलीज ट्रॉटरनामा, और भी कई सारे नॉवेल्स है. तो यहाँ पर एक फैमिली सागा की बात हो रही है जहां पर फोर जेनरेशन ऑफ रैकरेंट फैमिली. कैसल रैकरेंट मतलब रैकरेंट इज द फैमिली, जिस फैमिली के चार जेनरेशन के बारे में यहाँ पर बात हो रही है. एंड मेन नैरेटर का नाम है थेडी क्वर्क. थेडी क्वर्क इज द नैरेटर. तो डिटेल प्लॉट लाइन से कभी क्वेश्चन नहीं आते हैं, बहुत कम ही आते हैं, बट आप नैरेटर का नेम जरूर याद रखना. थेडी क्वर्क इज द नैरेटर एंड इट्स अ फैमिली सागा एंड इट्स अ फर्स्ट रीजियोनल नॉवल रिटन बाय मरिया एजवर्ड एंड ऑब्वियसली पब्लिकेशन ईयर 1800, ठीक है, ओके. सो नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी नेक्स्ट स्लाइड में जाते हैं. नेक्स्ट नॉवल इज बेलिंडा. नाउ दिस बेलिंडा इज नॉट रेप ऑफ द लॉक्स बेलिंडा, राइट. सो दिस इज अ डिफरेंट नॉवल. बेलिंडा इज अ नॉवल रिटन बाय मरिया एजवर्ड पब्लिश्ड इन 1801. उसके अगले साल ही ये नॉवल पब्लिश हुआ. गुड इवनिंग हमीदा, वेलकम. तो जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हो एक बार प्लीज लाइक एंड शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट ज्वाइन कर सके. सो बेलिंडा के बारे में थोड़ा बहुत देख लेते हैं. व्हाट इज द प्लॉट लाइन. इट वॉज पब्लिश्ड इन 3 volumes. सो इट्स अ वेरी कॉन्ट्रोवर्शियल नॉवल टॉकिंग अबाउट इंटर रेशियल मैरिज. रोमांटिक एज में वो एक इस टाइप का कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक के ऊपर लिख रहा है. सो इट्स अ वेरी रिवोल्यूशनरी इन दैट सेंस. सो इंटर रेशियल मैरिज इसके ऊपर ये नॉवेल है. सो बेलिंडा, ऑब्वियसली बेलिंडा इज द प्रोटैगनिस्ट हू लिव्स विद हर आंट जिसका नाम था मिसेस स्टैनहोप. थोड़ा बहुत हम प्लॉट लाइन देख लेते हैं क्या है. सो बेलिंडा इज द प्रोटैगनिस्ट हू लिव्स विद हर आंट. शी इज अनमैरिड एंड शी गोज टू लिव विद अनदर वुमन जिसका नाम था लेडी डेलाकोर. लेडी डेलाकोर, नाउ लेडी डेलाकोर हैज अ वेरी ट्रेजिक फीलिंग बिकॉज लेडी डेलाकोर इज सफरिंग फ्रॉम ब्रेस्ट कैंसर एंड इज गोइंग टू डाई वेरी सून. तो ये वो खुद बिलीव करता है कि वो ज्यादा दिन तक नहीं रहेगा. शी सफरिंग फ्रॉम कैंसर एंड शी इज गोइंग टू डाई वेरी सून. बट शी हाइड्स एवरीथिंग फ्रॉम बेलिंडा थ्रू विथ एंड ह्यूमर. शी इज अ वेरी जॉली वुमन. सो जब बेलिंडा उसके पास आते हैं, बेलिंडा को वो ये जानने नहीं देता है कि उसका ये इस टाइप ऑफ एक बीमारी है एंड वो जल्द ही मर जाएगा. सो शी इज अ वेरी फनी, वेरी विटी, ह्यूमरस वुमन एंड शी हाइड्स एवरी सोरो अंडर द गाइज ऑफ दैट विट. नाउ बेलिंडा फाइनली कम्स टू नो दैट थ्रू देन थ्रू हर फ्रेंडशिप दिस मैन लेडी सॉरी दिस वुमन लेडी डेलाकोर रिकवर्स फ्रॉम हर इलनेस थ्रू बेलिंडास हेल्प. तो ये समा प्लॉट है दिस पर्टिकुलर नॉवल बेलिंडा. गुड इवनिंग ज्योति, वेलकम. अच्छा नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, ओके. सो रिफ्रेश करते रहो. ओके सो दिस इज अबाउट बेलिंडा, ठीक है. सो नेक्स्ट नॉवल, इसके बारे में हमने एक एमसीक्यू में बात किया था, द एब्सेंटी पब्लिश्ड इन 1812. दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट नॉवल रिटन बाय मरिया एजवर्ड. सो एब्सेंटी के बारे में हम देख लेते हैं, पब्लिश्ड इन 1812. So Absentee, this was published in the collection Tales of Fashionable Life. This is important. ये collection में ये published हुआ था. Publication year 1812. So Absentee मतलब title बड़ा interesting है कि Absentee कौन है. So it is talking about, she is satirizing the absenteeism of the Anglo-Irish landlords. मैंने आपको बताया था कि उस time में, जिस time में वो ये novel लिख रहे थे, so Irish लैंडलॉर्ड्स, आयरिश मतलब लैंडेड जेंट्री का जो सेक्शन था वो ग्रेजुअली, उसका जमाना खत्म होने वाला है तो वो ग्रेजुअली डिसअपियर हो रहे हैं. सो दैट इज व्हाई दे आर लाइक एब्सेंटीज. तो इसको उन्होंने सैटराइज किया था, एब्सेंटीज्म ऑफ एंग्लो आयरिश लैंडलॉर्ड, ठीक है. बार बार देखो आयरिश थीम्स
आते हैं, ठीक है। सो क्या है, थोड़ा सा प्लॉट देख लेते हैं। लॉर्ड कोलंबर इज द प्रोटैगनिस्ट हुज फादर हैज गॉन बैंकरप्ट ड्यू टू हिज मदर्स लग्जरी। सो दैट वाज द रीजन फॉर द फॉलिंग ऑफ दिस जेंट्री क्लास, बिकॉज दे वर टू मच ग्रीडी, टू मच लग्जोरियस, ठीक है। एंड वो मतलब बहुत ही गैम्बलिंग के थ्रू पैसा उड़ा देते थे, ठीक है। सो यहाँ पर भी एक टाइप ऑफ गैम्बलिंग ही हो रहा है कि उसके मम्मी लॉर्ड कोलंबर की जो मादर है वो बहुत ही लग्जोरियस मतलब आलिशान जिंदगी जी रहे थे, एंड इस तरीके से क्या हुआ, सारा मनी चला गया एंड हिज फादर गोज बैंकरप्ट। नाउ उसके बाद क्या हो रहा है कि हिज मादर वांट्स हिम टू मैरी एन हेयरेस। लॉर्ड कोलंबर की बात हो रही है, मेन कैरेक्टर। हिज मादर वांट्स हिम टू मैरी एन हेयरेस जिसका नाम था मिस ब्रॉडहर्स्ट, वेरी रिच लेडी, जिसके साथ उसके मम्मी ने मैरिज फिक्स किया था। बट दिस मैन लॉर्ड कोलंबर ही लव्स हिज कजिन ग्रेस न्यूजेंट। ग्रेस न्यूजेंट इज द नेम ऑफ हिज कजिन। नाउ कोलंबर कम्स टू डबलिन, देखो अगेन डबलिन आयरिश लैंडस्केप। सो कम्स टू डबलिन एंड बिकम्स अ गुड फ्रेंड ऑफ जेम्स ब्रूक। नाउ जेम्स ब्रूक इज अ वेरी ऑनेस्ट एंड ट्रूथफुल पर्सन। तो उन्होंने वॉर्न किया कोलंबर को कि डोंट फॉल अंडर द ट्रैप ऑफ एनी रिच फैमिली। बट ड्यू टू और इन स्पाइट ऑफ दैट वार्निंग कोलंबर एक्चुअली फॉल्स अंडर द ट्रैप ऑफ लेडी डैशफोर्ड, ठीक है। एक दूसरे फैमिली डबलिन में आ रहे हैं, लेडी डैशफोर्ड एंड हर डॉटर। बट जेम्स ब्रूक ने वार्न करने के बावजूद भी कोलंबर फॉल्स अंडर द विक्टिम ऑफ दैट काइंड ऑफ रिच पीपल जिसका नाम था लेडी डैशफोर्ड। सो लेडी डैशफोर्ड इज लुकिंग फॉर ए रिच हस्बैंड फॉर हर डॉटर एंड नेचुरली कोलंबर फॉल्स विक्टिम अंडर हर प्लान्स। नाउ व्हेन लेडी डैशफोर्ड कम्स टू नो दैट कोलंबर ऑलरेडी लव्स हिज ओन कजिन ग्रेस न्यूजेंट, लेडी डैशफोर्ड स्प्रेड्स द न्यूज दैट ग्रेस इज एन इलेजिटिमेट चाइल्ड। नाउ लुक हाउ मीन शी इज, हर ओनली इंटेंशन इज टू गैदर अ रिच हस्बैंड फॉर हर डॉटर, टू कैप्चर रादर। उस कैप्चर करने के लिए उनको बहुत पसंद था लॉर्ड कोलंबर, एंड जब कोलंबर का ग्रेस न्यूजेंट के साथ जो रिलेशनशिप था उसके बारे में जब लेडी डैशफोर्ड को पता चलता है, सो लेडी डैशफोर्ड ने क्या किया, शी स्प्रेड्स द न्यूज दैट ग्रेस इज एन इलेजिटिमेट चाइल्ड। सो इफ कोलंबर मैरिज ग्रेस देन ही विल बी डिसमिस्ड फ्रॉम ऑल काइंड ऑफ प्रॉपर्टीज एंड दैट मैरिज विल ऑल्सो बी इलीगल। Now finally Kolambar proves that she is legitimate and finally he marries Grace Nugent. ठीक है, तो इस टाइप ऑफ एक प्लॉट लाइन है द एब्सेंटी, एंड शी इज सैटराइजिंग द शैलोनेस द ग्रीडी माइंडेडनेस ऑफ आयरिश लैंडलॉर्ड। ओके, तो नेक्स्ट स्लाइड में जा रहे हैं। सो दैट इज अबाउट एब्सेंटी। ये तीनों ही उनके इंपॉर्टेंट वर्क है। कुछ अदर नॉवेल्स हैं जिसका बस टाइटल हम देख लेते हैं। सो अदर नॉवेल्स में आते हैं ऑर्मोंड पब्लिश इन 1817, लियोनारा 1806, पेट्रोनेज 1814, हेलन 1834, एंड अनदर वर्क इज द ग्रेटफुल निग्रो पब्लिश इन 1804। इट इज एक्चुअली अ स्टोरी ऑफ स्लेवरी इन जमाइका। तो पब्लिकेशन ईयर अगर आप याद नहीं भी रखो तो भी चलेगा, बट पहले जो तीनों नॉवेल्स मैंने बताया उसका जरूर याद रखना, बिकॉज दोज थ्री नॉवेल्स आर इम्पॉर्टेंट। इसका बस आप नेम्स याद रखो कि दीज आर द नॉवेल्स ऑल्सो रिटन बाय मारिया एजवर्ट, कभी कभी मैचिंग में आ जाते हैं, राइट। सो एंड ग्रेटफुल निग्रो ये याद रखना, इट्स अ स्टोरी ऑफ स्लेवरी इन जमाइका, जमाइकन स्लेव्स के बारे में यहाँ पर है। एंड दिस नॉवेल बेलिंडा जिसके हमने अभी बात की, बेलिंडा इज ग्रेटली प्रेस्ड बाय जेन ऑस्टिन एंड शी सेंट अ कॉपी ऑफ एमा टू हर। तो ये एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि जेन ऑस्टिन ने प्रेस किया था, हु इज द ग्रेटेस्ट फीमेल नॉवेलिस्ट ऑफ रोमांटिक एज, ठीक है। जेन ऑस्टिन के बारे में भी हम नेक्स्ट वीक में बात करेंगे। सो बेलिंडा इज प्रेस्ड बाय जेन ऑस्टिन वेरी मच एंड शी सेंट अ कॉपी ऑफ एमा टू मारिया एजवर्ड। दोनों के बीच में बहुत अच्छा फ्रेंडशिप बन गया। ओके, सो दिस इज अबाउट मारिया एजवर्थ। ज्यादा वर्क नहीं है, बस थोड़ा बहुत है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट राइटर पे हम जाते हैं, मेरी वुलस्टोनक्राफ्ट। मेरी वुलस्टोनक्राफ्ट, ओके, सो
मैरी वुल्स्टोनक्राफ्ट का टाइमलाइन है 1759 टू 1797. नाउ मैरी वुल्स्टोनक्राफ्ट को आप सब जानते हो, शी इज द राइटर ऑफ अर्ली फेमिनिस्ट ट्रैक्ट विंडिकेशन ऑफ द नेचुरल राइट्स ऑफ वुमेन, राइट. तो इसी वर्क के लिए वो सबसे ज्यादा फेमस है. एंड मैरी वुल्स्टोनक्राफ्ट का ज्यादा कुछ वर्क है भी नहीं. वी विल टॉक अबाउट विंडिकेशन एंड वी विल टॉक अबाउट मैरी, अनदर इंपॉर्टेंट नॉवल. दोनों ही वर्क उनके फेमिनिस्ट थ्योरी के साथ जाते हैं. ठीक है, सो 1759 टू 1797 इज द टाइमलाइन ऑफ मैरी वुल्स्टोनक्राफ्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल लुक एट हर बायोग्राफिकल डिटेल्स. सो मैरी वुल्स्टोनक्राफ्ट वॉज बॉर्न ऑन 27 अप्रैल 1759 इन लंडन. She was a feminist, novelist and children writer. Children writer, children stories भी उन्होंने लिखा था. She was married to William Godwin and she is mostly famous as the mother of Mary Shelley. ठीक है, सो ये आप सब जानते हो कि मेरी शेली इज द डॉटर ऑफ मेरी वुल्स्टोनक्राफ्ट. नाउ शी हैड अ वेरी डिस्टर्ब्ड चाइल्डहुड बिकॉज हर फादर बीट्स हर मदर. क्यों वो अचानक इतना फेमिनिस्ट टाइप ऑफ बन गया? तो अपने चाइल्डहुड में उन्होंने देखा हाउ पैट्रियार्की डोमिनेट्स द फैमिली एंड हिज फादर कॉन्स्टेंटली बीट्स हर मदर. सो शी हैज अ वेरी ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस ड्यूरिंग हर चाइल्डहुड. यस, मेरी अ फिक्शन. ओके, सो यस, सो हर फादर बीट्स हर मदर, सो दैट इज व्हाई शी हैज अ वेरी डिस्टर्ब चाइल्डहुड. ठीक है, तो बायोग्राफिकल डिटेल्स में ज्यादा कुछ नहीं है. नाउ वी मूव ऑन टू हिज इम्पॉर्टेंट सॉरी हर इम्पॉर्टेंट वर्क, दैट इज द विंडिकेशन. सबसे पहले हम विंडिकेशन के बारे में बात करेंगे. ठीक है, सॉरी हाँ, 1759 टू 1797. हाँ चलो ठीक है, 1759 टू 1797 इज द टाइम. सो नेक्स्ट आते हैं विंडिकेशन में. विंडिकेशन ऑफ द नेचुरल राइट्स, सॉरी विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन एंड शी हैज ऑल्सो रिटन विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ मैन, राइट. दोनों ही वर्क उन्होंने लिखा था. ओके, सो सबसे पहले हम इस वर्क को देख लेते हैं. वेरी इंपॉर्टेंट वर्क, ऑल्सो अ पार्ट ऑफ योर फेमिनिस्ट थ्योरी. सो फर्स्ट फेमिनिस्ट, द अर्लीस्ट फेमिनिस्ट ट्रैक्ट इसको कहा जाता है, दिस पर्टिकुलर वर्क. Now, in this particular work, she tries to draw attention to the fact that though equality is prioritized by the revolutionaries, after the French Revolution, education for women is not mentioned. So, French Revolution के बाद की वो बात कर रहे हैं कि French Revolution में हमने देखा तीनों ideals बहुत important थे, liberty, equality and fraternity, जिससे बहुत ज्यादा inspired हुए थे Wordsworth, right? So, तो बाद में उनका डिसिल्यूशनमेंट हो गया. अर्ली टाइम ही वॉज ग्रेटली इंस्पायर्ड. सो लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, ये तीन जो मतलब मोटो कह सकते हो, मोटो ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन. तो इसमें इक्वलिटी की जो बात हुई आफ्टर द रेवोल्यूशन, दैट इक्वलिटी इज नॉट मेंटेन्ड. इक्वलिटी इज प्रायोरिटाइज बट इक्वलिटी इन एजुकेशन फॉर द फीमेल, दिस इज नॉट मेंशन. एजुकेशन इज ओनली द सोल प्रॉपर्टी ऑफ मैन एंड वुमेन एजुकेशन के बारे में फोकस नहीं किया गया, दो वी आर टॉकिंग अबाउट इक्वालिटी. ठीक है, वुमेन आर ओनली टॉट हाउ दे कैन मेक देमसेल्व्स ब्यूटिफुल ओनली टू अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ मेन. मेरी वुल्स्टोनक्राफ्ट इज क्रिटिसाइजिंग दैट, कि वुमेन को इसी तरीके से मतलब रियर अप किया जाता था कि वो क्या करे, वो अपनी ब्यूटी के ऊपर ध्यान दे. They are only taught to become beautiful, but that kind of education, formal education, जिसके हम बात करते हैं, जो एक हर masculine personality, हर man जिसको receive करता है, वो कोई woman receive नहीं कर सकता. ये equality नहीं दिया गया. They are only taught how to remain in home, how to become that, again that line बार बार आते हैं, that particular phrase, angel in the house. एंजल इन द हाउस उसको बनना है, उसको अपने आप को ब्यूटीफुल दिखाना है, बहुत ग्रेसफुल तरीके से रहना है, ताकि दे कैन अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ मेन, दे कैन प्लीज देयर हस्बैंड्स. सो दैट काइंड ऑफ ए थिंग, दे मस्ट बी लुक एट देयर ब्यूटी एंड नथिंग एल्स. सो बस ब्यूटीफुल होना चाहिए, उसके अंदर ज्ञान हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता. सो दैट काइंड ऑफ अ थिंग वॉज गोइंग ऑन. बट वुल्स्टोनक्राफ्ट इज सेइंग कि एक्चुअली विदाउट एजुकेशन वुमेन कैन नेवर बी गुड मदर्स और वाइफ्स. तो जो आज भी बहुत मतलब कहा जा रहा है कि एक मैन
को शिक्षा देने की जगह अगर हम एक वुमेन को शिक्षा दे तो वो एक पूरे फैमिली को एजुकेटेड कर सकते हैं। तो ये अभी कहा जा रहा है। तो वही बात वोल्लस्टोनेक्राफ्ट इज सेइंग सो मेनी इयर्स अगो कि एजुकेशन इज वेरी नेसेसरी फॉर वुमेन बिकॉज विदाउट एजुकेशन दे आर नथिंग, दे कैन नेवर बी गुड मदर्स और वाइव्स। सो अगर मदर्स अनएजुकेटेड रहे तो चाइल्ड का भी एजुकेशन पॉसिबल नहीं है बिकॉज चाइल्ड इज फॉर द फर्स्ट टाइम एसोसिएटेड विथ हर मादर। ठीक है, तो मादर से ही उसको सीख लेना है। अगर उसके मम्मी ही के पास ही कोई एजुकेशन नहीं है तो वो किसी को भी एजुकेटेड नहीं कर सकता। सो दैट इज अ ग्रेव प्रॉब्लम। मेरी वोल्लस्टोनेक्राफ्ट इज ड्रॉइंग अटेंशन टुवर्ड्स दैट कि वुमेन एजुकेशन कितना इम्पॉर्टेंट है बट ये इक्वालिटी नहीं दिया जा रहा है। नाउ कंटेम्पोररी सोसाइटी लुक्स एट वुमेन एज ऑब्जेक्ट्स ऑफ अम्यूजमेंट नॉट एज एन इक्वल कंपेनियन ऑफ हर हस्बैंड। सो वीमेन आर कॉन्सिडर्ड एज, जो हमने फेमिनिज्म में देखा कि नॉट मैन, वीमेन मीन्स हु आर नॉट मैन। नाउ नॉट मैन मीन्स वीमेन आर ऑलवेज एट्रीब्यूटेड विथ सम नेगेटिव थिंग। सो मैन इज एसोसिएटेड विथ पॉजिटिविटी एंड वीमेन मीन्स दे आर मीक, दे आर सबमिसिव। जितने भी बैड क्वालिटीज हैं और जितने भी मतलब आप कह सकते हो कि नॉट सो एक्सेप्टेड चीज है वो हम वीमेन को दे देते हैं कि वीमेन का पहचानी ये है कि दे आर नॉट मैन। ठीक है, सो दिस इज वेरी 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 क्रिटिसाइज्ड बाय फेमिनिस्ट थियोरिस्ट एंड ऑल्सो मेरी वोल्लस्टोनेक्राफ्ट ने भी क्रिटिसाइज किया। तो वही बात वो कह रहे हैं कि वुमेन को इक्वल कंपेनियन ट्रीट नहीं किया जाता है। वुमेन आर जस्ट अ काइंड ऑफ सब्स्टिट्यूट और अ काइंड ऑफ नॉट सब्स्टिट्यूट ऑल्सो वुमेन आर जस्ट अ काइंड ऑफ ऑब्जेक्ट इन द हैंड्स ऑफ देयर हस्बैंड्स। सो दे आर ऑब्जेक्टिफाइड, दे आर नॉट ह्यूमन बींग्स, दे आर transformed into some kind of object of amusement. Again, देखो यहाँ पर आ जाते हैं वही बात, दो बहुत बात की बात है ये लॉरा मालवेज, visual pleasure and narrative cinema. ये इस थ्योरी जो उन्होंने बात की, मैंने आपको पिछले क्लास किसी क्लास में भी शायद कहा था। सो विजुअल प्लेजर एंड नैरेटिव सिनेमा में शी इज टॉकिंग अबाउट मेल गेज। ठीक है, दो इट हैज अ वेरी डिफरेंट कॉनोटेशन, बॉडीली कॉनोटेशन, सेक्सुअल कॉनोटेशन। एंड यहाँ पर वही बात घुमा फिरा करके मेरी वोल्लस्टोनेक्राफ्ट कह रहे हैं कि ऑब्जेक्ट्स ऑफ अम्यूजमेंट, ठीक है, वीमेन आर जस्ट ऑब्जेक्टिफाइड, वीमेन आर समड अप जस्ट टू देयर बॉडीज एंड फिजिकैलिटी, दे हैव नो सोल, दे हैव नो माइंड, दे हैव नो इमोशन। ठीक है, इस टाइप ऑफ माना जाता है, दे आर जस्ट ऑब्जेक्टिफाइड एंड ऑब्जेक्टिफाइड बाय पैट्रियार्की। सो वीमेन आर नॉट मैन, अदर देन मैन, इस टाइप ऑफ डेफिनेशन दिया जाता है। सो द वर्क इज डिवाइडेड इन टू 13 चैप्टर्स एंड ये बहुत ही एक फेमस लाइन है जो मेरी वोल्लस्टोनेक्राफ्ट ने लिखा था। आई डू नॉट विश वीमेन टू हैव पावर ओवर मेन बट ओवर देमसेल्व्स। वेरी पावरफुल लाइन वोल्लस्टोनेक्राफ्ट इज सेइंग कि वीमेन, मैं ये नहीं चाहती हूँ कि वीमेन हैव पावर ओवर मेन, वीमेन मेन को कंट्रोल करे, ये मेरा मतलब मेरी ये पर्पस नहीं है। मेरी पर्पस ये है कि वीमेन अपने आप को कंट्रोल करें, मतलब वीमेन मस्ट बिकम पावरफुल, वीमेन मस्ट एक्सेप्ट द फैक्ट दैट दे आर आल्सो एन इंडिविजुअल, दे हैव अ सेपरेट आइडेंटिटी नॉट ऑलवेज एसोसिएटेड विद मैन। सो दे आल्सो हैव देयर ओन डिग्निटी, दे आल्सो हैव देयर ओन पोजिशन, ओन इक्वालिटी इन सोसाइटी एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन। ठीक है, तो बात ये क्या होती है, हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे पोस्ट कॉलोनियलिज्म का। पोस्ट कॉलोनियलिज्म भी यही सेम चीज था कि द नेटिव पीपल दे आर लुकिंग एट देमसेल्व्स थ्रू द आईज ऑफ व्हाइट मैन। जो स्टीरियोटाइप व्हाइट मैन ने बना दिया कि ब्लैक मैन मीन्स दे आर नेगेटिव, दे आर इग्नोरेंट, दे आर बारबैरिक, तो ब्लैक मैन भी ग्रेजुअली अपने आप को ये मानने लगा कि हाँ हम शायद ऐसे ही हैं। सो यहाँ पर भी बात वही सेम है कि पैट्रियार्की ने कुछ रूल्स सेट कर दिया जिसको हम स्टीरियोटाइप कहते हैं कि वुमेन को मीक होना है, सबमिसिव होना है, वुमेन आर नॉट इक्वल टू मैन। सो जो काम एक मैन कर सकता है वो एक वुमेन नहीं कर सकता, वुमेन को घर में ही रहना जरूरी है, बाहर की दुनिया उसके लिए सूटेबल नहीं है। तो इस टाइप ऑफ जो स्टीरियोटाइप हमने बना दिया है पैट्रियार्की, नाउ वुमेन आर कंडीशनड इन सच ए वे, वही बात जो सिमोन डी बुवार ने कहा था कि जेंडर इज सोशली कंस्ट्रक्टेड, वन इज नॉट बॉर्न, रादर बिकम्स अ वुमन। जूडिथ बटलर हैज ऑल्सो सेड द सेम थिंग, राइट। तो ये जो जेंडर की कंस्ट्रक्शन की बात होती है, इस तरीके से हमको कंडीशन किया जाता है यूजिंग दैट स्टीरियोटाइप कि वी ऑलमोस्ट आर, वी वुमेन आर ऑलमोस्ट फीलिंग दैट ओके दिस इज ट्रू, मेन आर मच क्वालिफाइड देन अस, मेन आर मच स्ट्रॉन्गर देन अस, सो वी मस्ट टेक
हेल्प ऑफ एनी मैन टू सर्वाइव इन अ सोसाइटी. ठीक है, तो एक मैन के साथ रहना बहुत जरूरी है. मैन हमको सेफ्टी देता है. ठीक है, विदाउट द हेल्प ऑफ एनी मैन वी कैनॉट गो आउट. ठीक है, तो अपने आप का कोई इंडिपेंडेंस नहीं होना है, वुमेन को घर में ही रहना चाहिए. तो मतलब वुमेन देमसेल्फ्स आर बिलीविंग इन दैट पर्टिकुलर स्टीरियोटाइप. नाउ वोलस्टोनक्राफ्ट इज रेबेलिंग अगेंस्ट दैट. दैट इज व्हाई शी इज सेइंग दैट स्टेटमेंट कि वुमेन को अपने आप के ऊपर पावर, मतलब उसको अपने आप को कंट्रोल करना है. मतलब अपने आप के अंदर ये कॉन्फिडेंस लाना है कि नो, दीज आर सम स्टीरियोटाइप, हम ऐसा नहीं है. वी ऑल्सो हैव एंड वी ऑल्सो डिजर्व द सेम थिंग अ मैन डिजर्व्स इन सोसाइटी. वी आर ऑल्सो सिटीजन्स, वी आर ऑल्सो ह्यूमन बींग्स, वी आर नॉट ऑब्जेक्ट्स. ठीक है, तो हर वीमेन को ये फील करना है जो गायत्री चक्रवर्ती विभाग ने कहा था इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ सबॉल्टर्न, कि सबॉल्टर्न को खुद स्पीक करना होगा, उसके लिए कोई आकर नहीं बताएगा. कैन द सबॉल्टर्न स्पीक, ऐसे का उनका जो मेन चीज था. हम बात करेंगे पोस्ट कॉलोनियलिज्म का नेक्स्ट वीक में. सो वही बात वोलस्टोनक्राफ्ट यहाँ पर कह रहे हैं कि वीमेन आर सब्जुकेटेड, वीमेन आर मेड सबमिसिव बाय पैट्रियार्कल सोसाइटी. एंड ये सालों साल इसी तरीके से स्टीरियोटाइप चली आ रही है कि वीमेन आर ऑल्सो एक्चुअली कंडीशन्ड टू बिलीव इन दैट स्टीरियोटाइप. ठीक है, तो हमको भी ये लगने लगता है कि नहीं, शायद हम ये काम नहीं कर पाएंगे. दीज आर सम ऑफ द जॉब्स एसोसिएटेड विथ मेल्स. ठीक है, तो ये मतलब मैन का काम है, ये हम का नहीं है. हमको बस घर में ही रहना जरूरी है, बिकॉज होम इज अ वेरी सेफ प्लेस फॉर अस. बाहर की दुनिया बहुत ही चैलेंजिंग है, उसमें एक वुमेन नहीं टिक सकता जो एक मैन टिक सकता है. वुमेन आर वीक. सो ऑल दिस काइंड्स ऑफ स्टीरियोटाइप्स जो हमारे दिमाग में बचपन से डाले जाते हैं, दैट काइंड ऑफ जेंडर कंडीशनिंग, इसके वजह से क्या होता है, वी आर टेंड टू बिलीव इन दैट. वोलस्टोनक्राफ्ट इज टॉकिंग अबाउट कि वुमेन को यहाँ से बाहर लाना है. वुमेन शुड नॉट कंट्रोल मेन, बट वुमेन शुड कंट्रोल themselves. दे मस्ट हैव पावर ओवर themselves. पावर हियर मीन्स कॉन्फिडेंस, कि अपने आपके ऊपर कॉन्फिडेंस लगाना है एंड खुद को यह स्टीरियोटाइप ब्रेक करना है. यस, इन द जेंडर ट्रबल. ओके, अकॉर्डिंग टू हर नॉट मेन बट वुमेन विल बी द कंट्रोलर. यस यस, दैट इज वाई शी इज सेइंग कि मेन को डिसीजन लेने की कोई अधिकार नहीं, आप अपना जिंदगी अपने मतलब खुद कंट्रोल करो. ठीक है, दैट काइंड ऑफ थिंग, राइट. Women are considered as commodities, absolutely, as Margaret Atwood shown in their development. Very good, Bob. So, ये हम बहुत सारे works में देखते हैं, right? कि इस type of चीज करना, okay? So, yes. Okay. So, next आते हैं हम. This is about vindication. तो throughout 13 chapters में उन्होंने यही चीज बार बार कही है. सो आई विल रिक्वेस्ट कि आप इसका डिटेल समरी एक बार देख लेना, बिकॉज दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्क एसोसिएटेड विथ मेरी वोलस्टोनक्राफ्ट एंड ऑल्सो एसोसिएटेड विथ फेमिनिस्ट थ्योरी. ठीक है, सो नेक्स्ट वर्क में हम जाते हैं. दैट इज द लास्ट वर्क ऑफ टूडेज क्लास, मेरी अ फिक्शन, पब्लिश्ड इन 1788. यस, मेरी अ फिक्शन. सो दिस इज ऑल्सो एक्चुअली दिस इज अ नॉवल रिटन बाय मेरी वोलस्टोनक्राफ्ट. तो इसमें वो मेरी की बात कर रहे हैं. मेरी इज द मेन कैरेक्टर. नाउ मेरीज मदर एलिजा इज ऑब्सेस्ड विथ नॉवेल्स, नो केयर फॉर हर. सो मेरीज मदर एलिजा लव्स टू रीड नॉवेल्स एंड नॉवेल रीडिंग उसका ऑब्सेशन है. कॉन्डक्ट बुक्स, कॉन्डक्ट बुक्स हाँ कह सकते हो, है बिकॉज हियर she is talking about, in vindication she is talking about some criteria. हाँ, कुछ criteria के बाद भी वो कर रहे हैं कि women को कैसा होना चाहिए. ठीक है, ये society का condition है and how can women come out of that. Yes, so you can say that it is a kind of a conduct. Okay, so coming back to Mary a fiction, Mary's mother Eliza is obsessed with novel. Novel मतलब novel reading and she has no care for her child. Now Mary educates herself through books. वो घर में ही पढ़ाई कर रहे हैं through books. Now on her deathbed, on Eliza's deathbed, she requests Mary to marry Charles, which she has to agree. And so again, देखो एक type of situation कि जहाँ पर एक man की under में रहना जरूरी है due to her safety. ठीक है, तो Mary's mother जब उनका death हो रहा है तो वो Mary के पास से ये promise ले लेता है कि after her death, Mary will surely marry a man called Charles. But Mary has to agree that though she does not like this proposal. Now Mary meets Anne who promises to educate her further. Mary को ज्यादा focus है अपनी education में,
वो मैरिज नहीं चाहती थी, बट उसके मम्मी का ये आखिरी विश है, इसलिए उन्होंने अपनी मम्मी को वचन दे दिया, प्रॉमिस कर दिया कि ओके आई विल मैरी चर्स. बट आफ्टर हर मदर्स डेथ मेरी ट्राइज टू एजुकेट हर सेल्फ मोर, तो वो इतने दिन तो घर में ही पढ़ाएगी एंड उसके साथ, उसके बाद एन के साथ उसके मुलाकात होते हैं एंड एन प्रोमिसज टू एजुकेट हर फर्दर. और क्या है नाउ, क्या होता है, एक ट्रेजिडी हो जाते हैं कि एन डाइज ऑफ टीबी. नाउ आफ्टर द डेथ ऑफ एन मेरीज ड्रीम इज ऑलमोस्ट शैटर्ड, मेरी इज वेरी ग्रीफ स्ट्रिकन एंड डिप्रेस्ड एंड मेरी finally marries Charles. Now Charles and Mary try to settle their lives, but there is an indication that she will die very young. So Mary ka bhi death bahut nazdeek hai, is type ka ek indication hai. So isse novel end ho jate hain, theek hai. So koi clear cut matlab description nahi hai ki ultimately kya hua hai, but there is an indication that she will die young. So that kind of a novel is Mary a fiction. ज्यादातर वुलस्टोनक्राफ्ट के यही दोनों वर्क इंपॉर्टेंट है. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है विंडिकेशन, जिससे बहुत क्वेश्चन आते हैं. इट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ योर लिटरेरी थ्योरी सेक्शन, इसको आप अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है. तो बस इतना ही था आज का क्लास, और कल तो मतलब सैटरडे है, नेक्स्ट डे संडे, तो सैटरडे संडे ऑफ. सो नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट वीक में हम मिलेंगे मंडे सुबह 7:30 बजे. आई विल पोस्ट द टॉपिक वेरी सून. So that is the end of today's class. Thank you all for joining. Please join the Telegram channel to get notifications of all important classes. Maine description mein bhi link de diya hai. Jinhone bhi join nahi kiya hai, zarur join kar lo. And these are the timings of the classes. Monday to Friday classes mil rahe hain, Saturday Sunday off. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notifications. Okay. So thank you all for watching. Hum milte hain Monday subah 7:30 baje agle class mein. Good night everyone, bye bye, stay safe.